मौसम बदलते ही लोग सर्दी जुकाम व बुखार की समस्या से परेशान होने लगते हैं। इसमें से सबसे ज़्यादा लोग सर्दी जुकाम के दौरान आने वाली खांसी की समस्या से परेशान होते हैं। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर एम.एस. रावत और आज आपको सर्दी जुकाम और बुखार के दौरान आने वाली खांसी की होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, खांसी चाहे सूखी हो या कफ वाली हो, यानी एक्सपेक्टोरेशन वाली हो या विदाउट एक्सपेक्टोरेशन वाली हो, चाहे खांसी आपको दिन के समय हो या रात के समय हो, या खांसी के साथ आपको वोमिटिंग की समस्या हो, तो ऐसी कंडीशन में मैं आज आपको 5 होम्योपैथिक प्रभावी मेडिसिन के बारे में बताऊंगा, जिनका उपयोग करने से आपको खांसी की समस्या से राहत मिल जाएगी। यदि आपको सूखी खांसी की समस्या रहती है तो ऐसी कंडीशन में मैं आज आपको 5 प्रभावी होम्योपैथिक मेडिसिन के नाम बताने वाला हूँ। पहली मेडिसिन है ब्रायोनिया 30, दूसरी मेडिसिन है स्पोंजिया 30, तीसरी मेडिसिन है कालीकार्ब 30, चौथी मेडिसिन है ड्रोसेरा 30 और पांचवी मेडिसिन है कॉस्टिकम 30। दोस्तों, आपने ये पांचों मेडिसिन अपने नज़दीकी होम्योपैथिक चिकित्सक की सलाह पर ही लेनी है। यदि आप हमसे भी संपर्क करना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसी प्रकार से यदि आपको लूज कफ यानी बलगम वाली खांसी रहती है तो ऐसी कंडीशन में आपके लिए 5 प्रभावी होम्योपैथिक मेडिसिन है। पहली मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम 30, दूसरी मेडिसिन है फॉस्फोरस 30, तीसरी मेडिसिन है कैलकेरिया कार्ब 30, चौथी मेडिसिन है सीपिया 30 और पांचवी मेडिसिन है पल्सटिला 30। दोस्तों, आपने ये पांचों मेडिसिन अपने नज़दीकी होम्योपैथिक चिकित्सक की सलाह पर ही लेनी है। यदि आप हमसे भी संपर्क करना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे संपर्क कर सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो आप इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें, शेयर कर ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंचाने की इस मुहिम में मेरा सहयोग करें। थैंक यू।